हेलो दोस्तों, वीडियो लास्ट तक देखो, बहुत मज़ेदार है। अब ये शादी के वचन है निभा रही है कपल। अब ये देखो, बहुत सारे वादे कर रहे हैं। अच्छी बात है, वादा होना चाहिए, क्योंकि आजकल जो लड़की मारता बहुत है। अरे बाप रे, देख लो भाई, ये सब हाल होगा शादी के बाद। ये लो, मार झाड़ू, छती पर भी रख दिया। ओ भाई साहब, इतना कौन मारेगा? इससे बेहतर है कि शादियाँ मत करना। सब लड़का देख लो, ही हाल होने वाला है लड़का सबके। हाँ।